इस्लामी तहकीम नूर इस्लाम Governor Punjab Chaudhary Mohammad Sarwar has said National Highways and Motorway Police is an organization that has made us feel pride not only in Pakistan but across the world because of its values of honesty, courtesy and equal implementation of law. The governor expressed these views while inaugurating water filtration plant at National Highways Motorway Police Training College Shehupura. Present on the occasion were Provincial Minister for Human Rights Ijaz Alam, Disaster Management Authority Minister Mia Khalid Mahmood, Commandant Training College DIG Mehboob Aslam, DIG M4 Sultan Chaudhary, DIG Central Zone Mazharul Haq Kaka Khail, Deputy Commissioner Shehupura Asghar Joya, DPO Shehupura Ghulam Bashir Makan, and other officers. On his arrival at NHMP Training College, Governor Punjab was given Guard of Honor by the officials of Motorway Police. Later, he inaugurated water filtration plant donated by a Sarwar Foundation. Talking to officer on the occasion, he said water filtration plant, which has capacity to purify 2,000 liter water per hour, is gift for training officers of Motorway Police. He wished that all other departments may follow Motorway Police as role model. He was of the view that police work is very difficult, but IG Motorways Kaleem Imam has always worked for welfare of his subordinates. The governor further said selection on merit, quality training and non-political interference are those traits which can make this country guides Pakistan. Governor appreciated the efforts of IG Motorway Police Dr. Sayyid Kaleem Imam and Commandant Training College DIG Mehboob Aslam for training officers on modern lines. At the start of the ceremony, IG Kaleem Imam prayed for departed souls of Motorway Police Shohada. He said NHMP enjoys a distinct place among all police organizations because of exemplary training of its officers. He thanked Governor Punjab for his visit to training college. He said his arrival has boosted morale of the officers. The IG assured Governor that Motorway Police will bring all their energies forward for the rule of law, service to humanity and safety of life and property of commuters. At the end, IG Motorways presented honorary shield to Governor Punjab. Chaudhary Sarwar also presented souvenir to IG Motorway Police and appreciation letter to Commandant DIG Mehboob Aslam. तो ये भी क्रेडिट जाता है हमारे वॉलंटियर्स को जो अपनी जान को खतरे में डाल के लोगों के घरों में राशन पहुंचाते थे. तो मेरे नबी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि वो शख्स मोमन नहीं हो सकता जिसका हमसाया भूखा से. तो पाकिस्तान के लोगों ने ड्यूरिंग कोविड-19 साबित कर दिया कि उन्होंने इन मुश्किल हालात में किसी को भूखे नहीं सोना दिया. और मेरा इस बात पे ईमान है कि शायद उसी गरीबों की दुआएं जो हैं उनकी वजह से हम कोरोना पे काबू पाने में कामयाब हुए हैं. और कोरोना ने जितनी तबाही दुनिया के दूसरे मुल्कों में की है, हमारी वो तबाही जो है वो नहीं हुई है. तो उनको लोगों को भी अप्रिशिएट करने के लिए मैंने गवर्नर हाउस में एक कोरोना हीरो वॉल बनाई है. वहाँ पर ये तमाम NGO जो हमारे डॉक्टर शहीद हुए उनके नाम लिखे गए हैं. सवियर शाह वहाँ पर बनाई है, वहाँ पर कैफेटेरिया बनाया है, वहाँ पर कुरान गार्डन बनाया है, वहाँ पर वो तमाम पौधे लगाए गए हैं जिनमें कुरान पाक में जिनका जिक्र आया था. और उनको हमने पब्लिक के लिए 7 days a week उस हिस्से को पब्लिक के लिए खोल दिया. तो इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि हमारे मुल्क में बहुत पोटेंशियल है. अगर हम इस पोटेंशियल को रियलाइज़ कर लें तो हमारा जो है गुर्बत भी यहाँ से ख़त्म हो सकती है, बेरोज़गारी भी ख़त्म हो सकती है, हमारा हेल्थ का निज़ाम जो है वो भी बेहतर हो सकता है, हमारा एजुकेशन का निज़ाम जो है वो भी बेहतर हो सकता है. तो इंशाल्लाह मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरी हमेशा कोशिश रही है कि हम कन्फ्रंटेशन की तरफ ना. हमारा मुल्क में बहुत बड़े चैलेंजेस, हमारा इंडिया हमारा दुश्मन है जो हर वक्त हमें तबाह बर्बाद करने के लिए तुला हुआ है. झूठा प्रोपोगंडा और जो वो कश्मीर में कर रहा है, जो वो इंडिया में कर रहा है, इंसान सोच नहीं सकता कि 21st century में लोग जो हैं 1.5 साल अंडर कर्फ्यू रहें. कोई सोच नहीं सकता कि जो इन्होंने सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट लेके आए हैं जिनको सिर्फ मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, वहाँ पर वो सिखों को टारगेट कर रहे हैं, मुसलमानों को टारगेट कर रहे हैं, क्रिश्चियन को ज़बरदस्ती कन्वर्ट हिंदुज़म करने की कोशिश कर रहे हैं. तो हमें इन तमाम चैलेंजेस का मुकाबला जो है हम इकट्ठे मिलकर कर सकते हैं. हमें अपने मुल्क के जो इंटरेस्ट हैं सियासत से ज़्यादा
जो हमारे कंट्री इंटरेस्ट है, लोगों का इंटरेस्ट है, उसको पहले रखना चाहिए। सियासत होती रहेगी, सियासत होती रहती है, कभी एक पार्टी आएगी, कोई पॉलिटिकल पार्टी हमेशा के लिए इक्तदार में नहीं रहती, लोगों ने आना है और फिर लोगों ने जाना भी है। तो इंशाल्लाह आई अश्योर यू कि जो भी इंशाल्लाह आपके इश्यूज होंगे उनको हम भरपूर तरीके से डील करेंगे। और मेरे इस जैसे जो ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, ट्रेनिंग इज द की, मैं आपको बता रहा हूँ, हमारा अगर हम ट्रेनिंग का अपना लें और मेरिट ले आए और डीपॉलिटिसाइज अपने अदारों को कर लें, तो मैं समझता हूँ कि इससे हमारी मंजिल जो है बहुत आसानी से हमें मिल सकती है और हम वो पाकिस्तान बना सकते हैं जिसका ख्वाब कैद आज़म मोहम्मद अली जना और अल्लामा इकबाल ने। और मैं आपको बता दूं कि ये हमारे, मैं अपने पॉलिटिशियन दोस्तों को भी कहता हूँ, MLA MP कहता हूँ, मैं अल खैर, मैं एम परवीन सरवर और सरवर फाउंडेशन और तमाम जो गवर्नर साहब का जो ट्रस्ट का जो अमला है उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ कि दे हैव फॉर्म अ गुड टीम एंड दे हैव अ क्लियर मैंडेटेड ऑब्जेक्टिव्स एंड एज अ रिजल्ट ऑफ विच वो ह्यूमैनिटी की खिदमत कर रहे हैं। सरवर साहब से मेरा बड़ा पुराना ताल्लुक है और जो मैं कभी ज़्यादा जिक्र नहीं करता, लेकिन हम इनके बड़े फॉलोअर हैं। ही वॉज़ अ फर्स्ट मुस्लिम पार्लियामेंटेरियन इन UK, व्हाट एन ऑनर। और इसके अलावा ओवर द ईयर्स द कंपोजर, द काम डिस्पाइट बीइंग इन पॉलिटिक्स, द डिफरेंस दैट ही मेक्स विद हिज लवली टॉक, डेलिब्रेशंस एंड रिस्पेक्टिंग द ओपोनेंट्स गोज अ लॉन्ग वे। और हमारे लिए बड़ी लर्निंग होती है कि मुश्किल से मुश्किल सवालात, मुश्किल से मुश्किल लम्हे जहाँ हम देखते हैं टॉक शो में और बाकी जगह खासे चैलेंजिंग गुफ्तगु हो रही होती है, गवर्नर साहब के चेहरे पे एक स्माइल होती है, दोनों साइड की जो वर्जन्स हैं उसको प्रैग्मेटिकली रिस्पॉन्ड करते हैं, एंड आई थिंक दैट्स अ ग्रेट आर्ट। पॉलिटिकल साइंस का तो हमने सुना था, लेकिन हेयर वी आर कमिंग विद अ पॉलिटिकल आर्ट एंड व्हाट अ वंडरफुल जेस्चर दैट इज़, एंड वी फॉलो यू सर एंड वी आर सो प्राउड ऑफ यू फॉर दैट। गवर्नर साहब का जो अज़म है इज सर्विंग द ह्यूमैनिटी, इंसानियत की खिदमत करना, एंड इज बीन डूइंग इट फॉर अ वेरी लॉन्ग टाइम। आप इनसे कोई छोटी सी बात करें और जहाँ इनको ये लगता है कि कुछ लोगों को फ़ायदा होगा, ये फ़ौरन करने के लिए तैयार हो जाते हैं। हमारे पास पहली दफ़ा जब इधर आए, हमने कहा हमें मोटिवेट करें, ये लोग जो हमारे काम करते हैं, ये जब उन लोगों को देखते हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कामयाबी हासिल की है और वो आके चंद लम्हा हमारे साथ गुजारते हैं और हमें कुछ ज़िंदगी के तजुर्बात शेयर करते हैं, ये सीखते हैं। पाकिस्तान के 15 पुलिस इदारे हैं और नेशनल हाईवेज मोटरवे पुलिस उनमें से एक इदारा है, 13,000 के करीब इसकी तादाद है, लेकिन इसने एक मेयार कायम किया है, ये एक ब्रांडेड ऑर्गेनाइजेशन है, आइकॉन ऑफ एक्सेलेंस है, करप्शन फ्री ऑर्गेनाइजेशन है। और इसका जो वैल्यूज़ और कोर वैल्यूज़ हैं, इट्स लाइक ऑनेस्टी, कर्टेसी एंड प्रोफेशनलिज्म, वी आवर्स एनी वेयर यू वुड सी देम रिस्पॉन्डिंग। और इनके आने से बड़ा फ़र्क पड़ा है नेशनल हाईवेज और मोटरवेज पे। सर्विंग फॉर ह्यूमैनिटी टीचेस अस हाउ टू बी ह्यूमैन। मैं हमेशा अपने अफसरों को कहता हूँ कि पुलिस अफसर ज़रूर बने, प्रोफेशनल ट्रेड्स पैदा करें, स्किल्स पैदा करें, एबिलिटी पैदा करें, लेकिन द ग्रेटर पार्ट इज़ टू बी अ ह्यूमन, इंसान अच्छे बने। एंड दिस इज़ वॉट गवर्नर साहब मेन विजन इज एज अ स्टेट्समैन, एज अ स्टेट्समैन ही सी के मैं इंसानियत की खिदमत करूँ, एंड ही इज़ बिन डूइंग दैट फॉर ओवर द ईयर्स एंड ईयर्स। और कितनी दुआएँ मिलती हैं, मैं और हम में से बहुत से ऐसे लोग हैं अब हम जिसमें हमें पूरा यकीन है कि ज़िंदगी दुआओं से चलती है, ज़िंदगी जो है लोगों के गुड विशेज से चलती है। अगर आपको कोई सर पर हाथ रखे, जिस तरह बुज़ुर्गों के पास जाते हैं, हमें उसका एक वी फील एनर्जाइज और हमारा अच्छा काम करने का दिल चाहता है। गवर्नर साहब का ये जेस्चर कि आज को यहाँ आए हैं, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का इफ्तिताह किया है, हमें डोनेट किया है, तकरीबन 1,000 के करीब तो लोग इसमें आप समझें क्वार्टरली इसका बेनिफिट लेंगे। यहाँ पूरे साल तकरीबन 3-4,000 के करीब लोग ट्रेन होकर जाते हैं, ऑनलाइन ओरिएंटेशंस और साथ साथ जो नई रिक्रूटमेंट हो रही है। हम अभी 4,000 किलोमीटर पे हैं, आने वाले दिनों में मज़ीद 4,000 किलोमीटर पे जा रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा यहाँ ट्रेनिंग होनी है। और जो ट्रेनिंग एकेडमीज़ हैं, बेसिकली वो इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग होते हैं, वो ग्रूम करते हैं हमें,
वो हमें बताते हैं और स्टैंडर्ड सेट करते हैं कि आइंदा आपने ज़िंदगी कैसे गुजारनी है फील्ड में जाके, अगर वहाँ सहूलतें हों। और सबसे बड़ी सहूलत पानी है कि जहाँ हेल्थ एंड हाइजीन आपका एक अच्छे तरीके से आप मेंटेन कर सकते हैं और उसकी वजह से आप यू फील हेल्दी एंड यू फील लाइक डूइंग मोर एंड यू फील लाइक मोर रिजुविनेटेड। आई थिंक वाटर इज़ एन एसेंशियल पार्ट। लोग कहते हैं आने वाले दिनों में आज से 20, 25, 30, 50 साल बाद एनवायरनमेंट और पानी का मसला सबसे बड़ा दुनिया में होगा। वो क्या आज शायद तेल के लिए जाते हैं और दूसरे चीज़ों के लिए जा रहे होते हैं इकोनॉमिक गेंस के लिए। सो गवर्नर साहब थैंक यू वेरी मच, वी आर सो ऑनर्ड। एंड मैं तो कमांड साहब से रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें अकेडमी में कोई गवर्नर साहब के नाम की चीज़ ज़रूर रखनी चाहिए। अ लीडर हु हैज़ डन सो मच फॉर द कंट्री एंड फॉर द नेशनल पुलिस हाईवेज, तो वी शुड हैव समथिंग फॉर गवर्नर साहब ओवर हियर। कम से कम इस बहाने हम इनको तीसरी दफ़ा तो बुलाएंगे ना, और तीसरी दफ़ा जब आएंगे हम फिर कोई फरमाइश कर देंगे इनसे। ये तो एक असूल रहा है कि जब आप किसी को बुलाते हैं, छोटे छोटे जो अपने चैलेंजेस होते हैं, जब बुज़ुर्ग घर में आते हैं हम अपने छोटे छोटे मसले बताते हैं, उनसे दुआएँ लेते हैं और वो हमें रहनुमाई भी करते हैं और हमारी मदद भी करते हैं। सो वी आर सो ग्रेटफुल टू यू गवर्नर साहब। एंड आपने आज इफ्तिताह किया, दिस विल गो अ रॉन्ग वे। एंड इसके साथ साथ सर वी विश तमाम जो हमारे मीडिया के हजरात हैं, दोस्त हैं और जो हमारे डीसी साहब यहाँ बैठे हैं, सर वेरी एक्सेप्शनल ऑफिसर सर जोया साहब इज़ हियर, एंड वी आर सो ग्रेटफुल टू हिम कि इन्होंने एकेडमी की एक्सपेंशन में हमारी बहुत मदद कर रहे हैं। कमांड साहब इज़ डूइंग अ ग्रेट जॉब एंड सो इज़ आवर अदर DIG सो प्रेजेंट। हमारे पास एस एस पी शेखोपुरा भी आए हैं मेकन साहब, दे आर वंडरफुल ऑफिसर्स, और इनकी वजह से ये निज़ाम चलता है और पुलिस अच्छी होती है और लोग खुश होते हैं और कम्युनिटी पुलिसिंग का सिलसिला हमारा चल रहा होता है। सो थैंक यू वेरी मच सर, आई विल लीव रेस्ट टू यू। ओके, मेरे पास खासी बातें हैं करने के लिए, लेकिन आई थिंक मेरे लिए ये है कि नया साल मुबारक हो आप सबको और अल्लाह ताला इस नए साल में आपके लिए खुशियाँ लाए, अल्लाह ताला आपको और खुशियाँ दे, सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। कोरोना का ज़माना है, दुनिया बदल चुकी है, अल्लाह ताला इस माहौल में हम सबको बचा के रखे। तो मैं सबके लिए दुआ करूँ। एक दफ़ा फिर आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए, लेकिन स्पेशली गवर्नर साहब, मिनिस्टर साहब, और वी आर सो ग्रेटफुल टू मिनिस्टर साहब के वो भी तशरीफ़ लाएँ। सो गॉड ब्लेस यू ऑल। और जाते जाते हमने नारा ज़रूर लगाना है NHMP जिंदाबाद और पाकिस्तान पाइंदाबाद का। NHMP ये मज़ा नहीं आया इसमें। मिनिस्टर साहबार, डियर फ्रेंड्स एंड कलीग्स, अस्सलाम वालेकुम सर। एज कमांडेंट आई डोंट हैव वर्ड्स टू से थैंक टू यू। हमने आपको जब भी ज़्यादा दी आपने फादरली